दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इसमें मेरे 4 बच्चे मर गए, बजरी के 4 बच्चे मर गए। अभी मैंने ये हंडिया साफ़ करके धो धुला के रख दी है, इसको फिर लगाऊंगा। ये देखें दोस्तों, ये बजरी तोतों का बच्चा एक हंडिया से बाहर आ गया। ये देखें, मेरी उंगली को भी काटने की कोशिश कर रहा है, काट रहा है बड़ी ज़ोर से मेरी उंगली को। अब इसको छोड़ देता हूँ यहाँ पे सबके साथ, ताकि ये भी थोड़ा दाना पानी खा ले अपना आराम से। ठीक है दोस्तों, आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कुछ भी नहीं करते हैं। आप ज़्यादा